अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं तो आपको पता होगा कि साउंड इफ़ेक्ट के लिए हम लोगों को कहाँ-कहाँ जाना पड़ता है, कहाँ-कहाँ जाके दर-दर की ठोकरें खानी पड़ती है। तो आज मैं एक ऐसे एआई टूल के बारे में बताऊँगा जो कि आप टाइप करोगे और उसके अकॉर्डिंग आपको साउंड इफ़ेक्ट क्रिएट करके देगा। तो वीडियोज़ में बने रहो, बताता हूँ कैसे। इस एआई टूल में जाना है, वहाँ पे जाकर आपको टाइप करना है। अगर आपको कार का हॉर्न चाहिए तो आपको लिखना है कार हॉर्न, तो वो ऑटोमेटिक जनरेट करके दे देगा। उसके बाद आप उसे ईज़िली डाउनलोड करें और अपने वीडियोज़ में यूज कर सकते हैं। तो इस एआई टूल का नाम है ऑडियो बॉक्स बाय मेटा। अगर आपको यह वीडियोज़ अच्छा लगा होगा लाइक करो, शेयर करो और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं हूँ सोनू सौरभ।